अगर इसको आप प्रैक्टिस करें तो यू कैन ईजिली रिमेंबर दीज 4 vowel sound. For example, seat. So seat, and seat we have eat sound, e sound, seat. Next is sit, sit, I sound, and then sat, sat, a sound, and then sat, a sound. So these are the first 4 vowel sounds. अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक डियर व्यूअर्स. आज की इस वीडियो में हम वावल साउंड्स ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज जो है इनके ऊपर बात करेंगे. इफ़ यू गो बैक एंड वॉच माय प्रीवियस वीडियो, देयर इज़ पार्ट 2, एंड दैट वीडियो आई हाईलाइटेड ऑल साउंड्स ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज. और फिर 2 ग्रुप्स उनकी डिवीजन like vowel sound में और consonant sound में. फिर a detailed description about the difference between vowel and consonant sounds. So you can watch that in part 2 in my previous video. In this video, I am going to tell you about these 4 basic, vowel sounds and their values, and then the example words. ठीक है? आज की इस वीडियो में हम जो vowel sounds है, especially the first 4, next वीडियो में हम जो next vowel sounds हैं उनको कवर करेंगे. लेकिन आज की इस वीडियो में we will try to cover these 4 vowel sounds, their sound values, and their example words. So let's come to the first vowel sounds. If you see to this vowel sound, इसका जो symbol है ये लेटर I की तरह है, लेकिन इसके बाद जो है 2 dots है, आप देख सकते हैं कॉलन की तरह. जब भी किसी साउंड के आगे ये 2 dots हो, इसका मतलब ये होगा कि that sound is long. ठीक है, लॉन्ग है, तो इसका मतलब ये हो गया कि ये लॉन्ग वॉल है. लॉन्ग वॉल का मतलब क्या है कि जब आप इसको प्रोनाउंस करते हैं तो इसको आप थोड़ा खींच के आपने बोलना है. ठीक है, लॉन्ग, यू मेक द लेंथ व्हाइल प्रोनाउंसिंग और आर्टिकुलेटिंग दैट साउंड. सो इसका जो साउंड वैल्यू है ये बहुत इंपॉर्टेंट है. सारे साउंड्स की जो साउंड वैल्यूज़ हैं दे आर इम्पोर्टेंट. व्हाई दे आर इम्पोर्टेंट? बिकॉज when you check or when you look for words in dictionaries, so you will see these kind of symbols after those words. जब आपको इन symbols की जो sound value है उनका पता हो तो फिर आप बगैर किसी से पूछे उस word का जो correct pronunciation है आप कर सकते हैं. मिसाल के तौर पर ये symbol जो है, ये जो seat word है, इसके जो phonetic transcription में है, जो slashes के अंदर है, आप देखें ये symbols पाए जाते हैं. ठीक है, ये स बी सिंबल है, ये ठा बी सिंबल है, और ये जो वावल साउंड है ये भी सिंबल है. तो आप इजीली डिक्शनरी में आप देख सकते हैं उनकी जो करेक्ट प्रोनाउंसिएशन है. दिस द इम्पोर्टेंस ऑफ लर्निंग द साउंड वैल्यूज ऑफ दिस साउंड्स. सो द फर्स्ट वावल साउंड, इसका जो साउंड वैल्यू है ये है ई. ई, दिस साउंड इज एक्चुअली ई. तो हम इस ई को इन वर्ड्स में देखते हैं. मिसाल के तौर पर ये वर्ड मैंने लिखा है SEAT, दिस इज सीट. सो दिस ई एंड देन था एंड सा इन द बिगिनिंग. सो ईट, ईट, सीट. जब आप कंबाइन बोलते हैं तो इट बिकम्स सीट. अदर वर्ड्स लाइक ME, वी प्रोनाउंस दिस इज मी. व्हाई वी प्रोनाउंस इज लाइक दिस? बिकॉज it has this e sound in the end. फर्स्ट जो है ये ठीक है, और फिर है e. सो क्या बनता है? me. अदर वर्ड्स आर लाइक पुलिस. ये देखिए, ये हम नॉर्मली गलत बोलते हैं, हम कहते हैं पुलिस. ठीक है, सो दिस वर्ड इज पुलिस. सो पुलिस की जो लीस में है ये e साउंड पाया जाता है. सो पुलिस, हाउ डू प्रोनाउंस इट? पुलिस. ओके, अदर वर्ड्स ट्री. सो ट्री में भी ये ई साउंड जो है ये पाया जाता है. और वीक, ईजी है, वह साउंड बिगिनिंग में है, देन ई एंड देन ख साउंड, सो इट बिकम्स वीक. सो दिस वाज द फर्स्ट वावल साउंड एंड साउंड वैल्यू इज ई. सॉरी, ई. द नेक्स्ट वावल साउंड ये जो है इसको हम शॉर्ट ई साउंड कहते हैं. ये जो था, ये जो हमने लॉन्ग प्रोनाउंस किया, ई प्रोनाउंस किया बस, बट दिस साउंड इज शॉर्ट ई. शॉर्ट ई का मतलब क्या है? इसी तरह आपने प्रोनाउंस करना है, लेकिन लेंथ आपने नहीं देना है. मिसाल के तौर पर आपने इस तरह प्रोनाउंस करना है, ई ए ई ई. इस तरह जब आप लेंथ देते तो फिर ये साउंड बन जाता है. जब आप लेंथ ख़त्म करते हैं तो फिर ई बनता है. ठीक है, सो दिस इज द सेकंड वावल साउंड एंड इट्स साउंड वैल्यू इज ई. हाउ डू यू प्रोनाउंस इट? ई.
सो ये जो साउंड है, ठीक है, ये इन वर्ड्स में पाए जाते हैं। मिसाल के तौर पर SIT मैंने लिखा है, तो कैसे प्रोनाउंस करेंगे आप? सिट, इट, सिट। ओके, जब आप इसको लेंथ देते हैं तो ये बनता है सीट। ओके, जब आप उसको उसका जो लेंथ है ख़त्म कर देते हैं तो फिर बनता है सिट। एंड दे बोथ आर डिफरेंट वर्ड्स विद डिफरेंट मीनिंग्स। नाउ अनदर वर्ड इज फिट, इट। ये जो स्लेशेस के अंदर जो ये सिंबल्स हैं, ये भी साउंड्स है। ये कॉन्सोनेंट साउंड है फ एंड देन था, इट्स अगेन कॉन्सोनेंट साउंड्स। ये नेक्स्ट वीडियो में हम कवर करेंगे। लेकिन इनके बीच जो ये साउंड है, ये साउंड है, ठीक है, जो सेकंड वॉल साउंड है ए। इस तरह बिग कैसे प्रोनाउंस करेंगे? बिग, ठीक है। इस तरह ये है वीमेन, जो वुमन का जो प्लूरल फॉर्म है दैट्स वीमेन, वीमेन में भी ए साउंड पाए जाते हैं। एंड देन minute, minute. So this was the second vowel sound and the sound value and different words in which that sound is found. The third vowel sound is a. This one was e and this one was a. It should be pronounced like a little thinner than this one. Okay? This one is e and this one is a. Like for example SET. So what's the correct pronunciation? Set. Okay? Set. This one was sit, but this is set. Okay, et. ये sound पाया जाता है। Next words are spread. Okay, spread, not spread. अक्सर लोग गलत बोलते हैं। इस तरह instead. Okay, instead, not instead. Instead जो ted है, इसमें ये e sound पाया जाता है। Other words, next word is weapon. Okay, not weapon. वेपन, ये देखें वेपन में जो ए साउंड है ये पाया जाता है। सो दिस इज द थर्ड वॉल साउंड, ए साउंड। ओके, द फोर्थ साउंड एंड द फाइनल साउंड ऑफ दिस वीडियो दैट्स ए साउंड। दिस इज कॉल्ड शीप साउंड, शीप साउंड। और शीप आपको पता है जो भेड़ है, ठीक है, इसको कहा जाता है, ये उसके साउंड के तरह अदा किया जाता है। दैट्स व्हाई इट्स कॉल्ड शीप साउंड। दिस इज ए, ओके, ए। लाइक फॉर एग्जांपल वी इन दिस वर्ड वी हैव दिस साउंड sat, sat, okay, like cat. You see, sat, a sound, cat, a sound, and then camel, camel. So उम्मीद रखता हूँ आप इन साउंड्स को सीख चुके होंगे। इफ़ यू स्टिल डोंट नो यू कैन आस्क। आपकी आसानी के लिए मैं शॉर्टकट जो 4 वॉवल साउंड मैंने आपको बताए उनके लिए जो फर्स्ट वर्ड्स है, अगर इसको आप प्रैक्टिस करें तो यू कैन ईजिली रिमेंबर दीज 4 वॉवल साउंड। फॉर एग्जांपल सीट, सो सीट एंड सीट वी हैव ईट साउंड, ई साउंड, सीट। नेक्स्ट इज सिट, sit, I sound, and then sat, sat, A sound, and then sat, A sound. So these are the first 4 vowel sounds. Inshallah, in next videos, we will cover the rest of vowel sounds. Thanks for watching.